ये क्या है? ट्रेन है? अली अब्दुल्ला ये क्या है? पापा माफ करो, माफ कर दो। अली अली तुम्हारी वीडियो बन रही है, इधर इधर हो ना, इधर हो। अली कहाँ जा रहे हो? हम लोग जा रहे हैं फातिमा की नानू के घर। अब मैं आप कहाँ जा रही मरियम? दूल्हा ये क्या है? ट्रेन है? क्या है दूल्हा? ट्रेन पे सफर कर रहा है? मरियम मरियम मेरी इधर बात सुनो, उधर भी खड़े हो, उधर भी खड़े हो, उधर आपकी अच्छी वीडियो बनेगी। फातिमा अली अली उधर भी खड़े हो, उधर उस साइड पे खड़े हो, तुम्हारी अच्छी वीडियो बनेगी। बाहर क्या ना बाहर क्या ना वो दरवाजा बंद कर देंगे। बोल ना थोड़ा आवाज है। ओके इधर भी देखो ना, इधर भी देखो सारे, इधर भी देखो, इधर भी देखो। इधर हो तुम्हारा उधर बनाएंगे, ब्लॉग बनाएंगे, फिर यूट्यूब पे लगाएंगे। उधर हो लड्डू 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 क्या कहाँ जा रहे हो? अली मार्क्स आ जाए, इधर देखो ना। अली मज़ा आ रहा है? मज़ा आ रहा है? इधर देखो, मज़ा आ रहा है? फातिमा मज़ा आ रहा है? लड्डू लड्डू मज़ा आ रहा है? मज़ा आ रहा है? मज़ा आ रहा है ट्रेन पे? पीछे से तो 1 2 3 तीसरे नंबर पे है ना। अरे क्या देख रही हो? किनाल भी थर्ड लास्ट भी वाला है। ऐसे देखिए 1 2 3 किनाल भी चौथे नंबर पे है लड्डू तो मज़ा आ रहा ट्रेन पे? मज़ा आ रहा ट्रेन पे? मज़ा आ रहा है? तो बाबा को पारी कर दे, पारी ऐसे बाबा को बाई कर दो, बाई कर दो बाबा को। मरियम तो भी मुझे मरियम ऐसे हाथ हिला दो। लड्डू तो भी लड्डू यूट्यूब पर डालो। थोड़ा उधर हो। वो जी ट्रेन जा रही है अब बड़ी दूर दूर दूर। अब्दुल्ला बेबी उतरो थोड़ा। अल्लाह स्कूल अमीर इधर आओ, मरियम के साथ आओ। मरियम के साथ इधर देखो पापा। अब्दुल्ला मरियम ऐसे ऐसे ऐसे। आप इधर देखो ना, इनको देखो। अरे तुम सो गए हो? तुम्हें नींद आ रही है? अली अली तुम एसी में सो रहे हो? फातिमा मज़ा आ रहा है? मरियम तुम फर्स्ट टाइम आई हो ट्रेन पे? आप फर्स्ट टाइम बैठी हो ट्रेन पे?
और ट्रेनें भी हैं इधर, लोकल ट्रेनें भी हैं। अली तो इधर खड़े हो, इधर खड़े हो, इधर खड़े हो, इधर खड़े हो, तुम्हें व्यूअर्स बनेगा। मैं आपको डांस अच्छा इधर खड़े अली साहब आया, क्या आया बताओ? रेलवे स्टेशन पे हम लोग साहब आ रहे हैं। ये देखिए हम लोग इतना बैठो अब कोई किधर है? मम्मा को दे दो, मम्मा को दे दो। लो अब रास्ता हो गया, अब आराम से बैठो। अली अपनी सीट पे बैठ जा, अली सीट पे बैठ जा, अली सीट पे बैठ जाओ, सीट पे बैठ जाओ, सीट पे बैठ जाओ। लोग आ जाएंगे फिर बैठ जाएंगे। अली इधर आ जा, इधर आ जा। मम्मा इधर देख, मोहम्मद नहीं रहो अली, देखा नहीं रहो इधर देख। उधर पकड़ो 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 पकड़ो, दोनों दोनों बने इकट्ठे खड़े हो। अली भी तो भी खड़ा, अली इधर खड़े हो, साथ खड़े हो। अली देखो अंधेरा है, अभी देखो, अभी फातिमा सीधा होके देखो, फातिमा सीधा खड़े हो। मरियम विंडो में देखो, विंडो में देखो, अभी अभी वो देखो। तो खड़े हो, पास इसको पकड़ो, इसको पकड़ो, उधर ओए उधर विंडो के पास खड़े हो, उधर विंडो के पास खड़े हो, ओए उधर विंडो के पास खड़े हो। अली उधर चलो बस आ गए। मेरे लिए इसको अपने पास खड़ा कर, मेरे लिए इसको उठा दो, उधर गोदी में खड़ा कर। नहीं बता नहीं करती। अब्दुल्ला फातिमा फातिमा
लड्डू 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 ये क्या ट्रेन है? बोला बोला ये देखो मिला दो बोला भाई ओए गुस्से में मिला दो क्या? ये ट्रेन है? ट्रेन नहीं है, ट्रेन नहीं है। ट्रेन है क्या वो? हैं? ट्रेन है यार। ओए नहीं सुनो लड्डू क्या है ये? उसको हैंड को पकड़ो ऐसे करेगा ऐसे हाँ अच्छा बनाऊंगा दो बनाऊंगा हाँ डर लग रहा है। अच्छा मेरी तो नहीं चाचू चाचू आपने बाद में सेल देना है। चाचू ये है हमारा यहाँ जाना हमने यहाँ अवान सॉन्ग हाँ बोलो सिर्फ बताओ क्या कह रहे हो? अभी हम यहाँ पर अभी हम जाने लगे हैं और हमें बहुत मुश्किल से इन्हें पकड़ना पड़ेगा। पहले कि हम गिर ना सके। हाँ, ये नहीं पहले ये बात तो यूँ टेप लगा लो। अब हम अपने आप को तो अच्छा बनाऊंगा ब्लॉग बनाऊंगा ठीक है मैं ये से बना चलो जाए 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 बंद नहीं करना एक मिनट अली जगह को कब्जा करो। भैया तुम ना एक गेम खेलो फिर उसके बाद में मैं अभी तक उनकी जी जनाब आप कहाँ हैं इस वक्त? हम जा रहे हैं बासमती नाम कहाँ जा रहे हैं? हाँ जी जनाब मैं आपको बता दूं कि हम लोग जा रहे हैं अवान टाउन जा रहे हैं। ठीक है अवान टाउन ये वाला स्टेशन। हाँ जी अच्छा ये देखो इधर देखो अली भी हमसे पूछो कहाँ जा रहे हैं? हम आप लोग कहाँ जा रहे हैं? मतलब बताओ वो नानो घर जा रहे हैं नानो ओए होए होए जी जनाब आप देख रहे हैं कि यकदम से ट्रेन चली है आज। उसमें दिखाऊंगा देखो वो ट्रेन भी आ गई। वो ट्रेन आ रही थी ठीक